एक शांत और हरे भरे पार्क में हल्की धूप खिली हुई थी। पक्षियों की चहचहाहट और ठंडी हवा माहौल को और भी सुहाना बना रही थी। उसी पार्क में एक गोल्डन रिट्रीवर कुत्ता खुशी खुशी घास पर दौड़ रहा था और एक छोटी सी लाल गेंद के साथ खेल रहा था। तभी पास के पेड़ के पीछे से एक सफेद ग्रे बिल्ली धीरे धीरे बाहर आई। वो थोड़ा सावधान थी और दूर से ही कुत्ते को देखने लगी। कुत्ते ने भी उसे देख लिया और खेलना छोड़कर उत्सुकता से उसकी ओर बढ़ने लगा। बिल्ली पहले थोड़ा डर गई और पीछे हटने लगी, लेकिन कुत्ते ने कोई आक्रामकता नहीं दिखाई। वो धीरे धीरे अपनी पूंछ हिलाते हुए पास आया, जैसे वो दोस्ती का इशारा कर रहा हो। कुछ पल बाद बिल्ली ने महसूस किया कि कुत्ता दोस्ताना है और वो भी थोड़ा शांत हो गई। धीरे धीरे दोनों के बीच की दूरी कम होने लगी। कुत्ते ने अपनी एक गेंद बिल्ली के शांत पास और लाकर रख हरे दी। भरे पार्क बिल्ली ने में पहले हल्की हिचकिचाते